नमस्कार दोस्तों, क्या आपके पास भी DJI का ड्रोन है जिसमें कि आप 4K रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और 4K रिकॉर्डिंग करने के बाद भी वीडियो में आपको नॉइज देखने को मिल रहा है, यानी कि ब्लर जैसा आपको वीडियो देखने को मिल रहा है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है और इसे आप कैसे सही करेंगे, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपने कंप्यूटर के होम स्क्रीन पे आ जाता हूँ और कंप्यूटर के होम स्क्रीन में आने के बाद फाइल को ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे मेरे पास बहुत सारे ड्रोन के वीडियो हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे। यदि हम ये वीडियो को प्ले करते हैं तो इसको में आपको नॉइज कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। और इसका यदि हम आपको रिजोल्यूशन चेक कराएं तो रिजोल्यूशन में यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे, यहाँ पे आपको रिजोल्यूशन जो है 4K में देखने को मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे। लेकिन यहाँ पे मेरे पास कुछ और भी ड्रोन के वीडियो हैं, जिससे कि यदि हम प्ले करते हैं तो प्ले करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे ये जो वीडियो, ये भी वीडियो 4K में रिकॉर्ड हुआ है। लेकिन दोस्तों यदि आप यहाँ पे देखेंगे, वीडियो में ध्यान से देखेंगे तो आपको बहुत सारा नॉइज देखने को मिल रहा होगा, यानी कि वीडियो में बहुत ही ज़्यादा आपको ब्लर देखने को मिल रहा होगा। तो आखिर ये कैसे हुआ और इसका सॉल्यूशन क्या है, सब कुछ मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, यदि आप DJI के ड्रोन से वीडियो को शूट करते हैं तो वीडियो को शूट करने के बाद जो आपके पास कंट्रोलर होगा उसमें एक ऑप्शन दिया हुआ रहता है कैश फाइल का। जी हाँ दोस्तों, जब आपका कैश फाइल फुल हो जाता है उसके बाद यदि आप रिकॉर्ड करेंगे तो आपका 4K में रिकॉर्ड होगा, आप DJI के ड्रोन से 4K में रिकॉर्ड कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों वहाँ पे आपको इस तरह का क्लियर वीडियो देखने को नहीं मिलेगा, बिल्कुल ही ब्लरी वीडियो देखने को मिलता है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे वीडियो में दिखा चुका हूँ। कुछ इस टाइप से ही आपको वीडियो देखने को मिलेगा। यदि आपका कैश फाइल फुल हो जाता है तो आपका जो वीडियो है कुछ इस टाइप से रिकॉर्ड होगा, जिसमें कि बहुत ही ज़्यादा आपको नॉइज भी देखने को मिल रहा होगा। अब दोस्तों इसका सॉल्यूशन क्या है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो हम वीडियो शूट किए थे, ये वीडियो में आपको कोई भी नॉइज देखने को नहीं मिल रहा होगा, क्योंकि दोस्तों जब हम ये वीडियो को शूट किए थे तो मेरे कंट्रोलर में जो भी कैश फाइल था वो दोस्तों फुल नहीं हुआ था, जिसके वजह से 4K में रिकॉर्ड हुआ और ये प्रॉपर तरीके से क्लियर वीडियो रिकॉर्ड हुआ है। इसको में आपको कोई भी नॉइज देखने को नहीं मिल रहा होगा। लेकिन दोस्तों वहीं पे जब हम दूसरा वीडियो को शूट किए तो उस टाइम जो कैश फाइल था दोस्तों वो फुल हो चुका था, जिसके वजह से जब वीडियो को हम 4K में रिकॉर्ड किए तो 4K में रिकॉर्ड करने के बाद भी इसमें बहुत सारा नॉइज देखने को मिला और ये वीडियो में बहुत ही ज़्यादा ब्लर देखने को मिल रहा था। दोस्तों यदि हम इसका आपको रिजोल्यूशन भी चेक कराएं, यहाँ पे देख पाएंगे इसका जो रिजोल्यूशन है वो भी यहाँ पे देख पाएंगे 4K में ये भी वीडियो रिकॉर्ड हुआ है, लेकिन ये वीडियो आपको ब्लरी देखने को मिल रहा होगा। दोस्तों इसका सॉल्यूशन सिर्फ एक ही है कि आपके पास यदि DJI का ड्रोन है और उससे यदि आप 4K रिकॉर्ड कर रहे हैं तो वहाँ पे आपके कंट्रोलर में कैश फाइल का वहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, कैश फाइल कैपेसिटी का। तो वहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट 2 GB सेट हुआ रहता है, तो वहाँ से आप उसे इंक्रीज करके 12 GB से लेकर के 16 GB तक ऐड कर सकते हैं। अब दोस्तों यदि वहाँ पे भी आपका जो कैश फाइल है फुल हो जाता है तो आपको क्या करना है कि मेमोरी में जो भी आपका डेटा जो वीडियो रिकॉर्ड हुआ है उसे आप कहीं पे कॉपी कर लेंगे, चाहे तो कंप्यूटर में कॉपी कर सकते हैं या अपने फ़ोन में कॉपी कर लेंगे। और उसके बाद जो कैश फाइल है उसे आप सारा क्लियर कर देंगे, यानी कि सारा फाइल को आप डिलीट कर देंगे। यदि आप कैश फाइल को डिलीट कर देते हैं तो उसके बाद जो आपका रिकॉर्डिंग होगा वो 4K में रिकॉर्डिंग कर पाएंगे और वहाँ पे आपको कोई भी ब्लर देखने को नहीं मिलेगा, आपके वीडियो में कोई भी नॉइज देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों यदि आप इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो चाहते हैं कि DJI के ड्रोन में कैश फाइल को कैसे डिलीट किया जाता है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो लेकर के आऊँगा, जिसमें कि मैं आपको प्रॉपर तरीके से गाइड करूँगा कि आप कैश फाइल को कैसे डिलीट कर सकते हैं और आप DJI के ड्रोन से 4K रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं बिना किसी नॉइज के, और आपके वीडियो में कोई भी ब्लर देखने को नहीं मिलेगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।